बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। शुरू करती हूँ एक दुआ के साथ। अल्लाह पाक हमें और हमारे बच्चों को, हमारी नस्लों को नमाज का पाबंद बनाए, आमीन। वेलकम टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज मैं आपसे क्रिस्पी चिकन बर्गर की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, विच इज़ एब्सोल्युटली डिलीशियस। आप से ज़रूर घर में बनाइएगा बिकॉज़ होममेड इज़ द बेस्ट। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट करेंगे। यहाँ पे मैंने 1 kg चिकन लिया है, जिसमें मैंने टीस्पून नमक ऐड किया है, हाफ़ टी स्पून ऑनियन पाउडर, हाफ़ टी स्पून गार्लिक पाउडर। इसमें ऐड करेंगे 1 टीस्पून पेपरिका पाउडर, मिक्स्ड हर्ब्स 1/4 टीस्पून, ओरिगानो हाफ़ टी स्पून, मस्टर्ड पेस्ट 1 टीस्पून। फिर उसमें हम ऐड करेंगे विनेगर 1 टेबल स्पून, सोया सॉस 1 टेबल स्पून, वर्सेस्टरशायर सॉस 1 टेबल स्पून, चिली सॉस 1 टेबल स्पून। फिर उसमें हम ऐड करेंगे ब्लैक पेपर हाफ़ टी स्पून, कुटी हुई लाल मिर्च हाफ़ टी स्पून, रेड चिली पाउडर हाफ़ टी स्पून। और इन सबको हम अच्छी तरह से मिक्स करके और इसको आधे से 1 घंटे के लिए मैरिनेट कर देंगे। आप इसको ओवरनाइट मैरिनेट करके फ्रिज में भी रख सकते हैं। इसको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद एक साइड में रख देंगे और इसको हम बैटर तैयार करेंगे, जिसके लिए हमें चाहिए मैदा 1 कप, कॉर्नफ्लोर 1 कप। फिर उसमें हम ऐड करेंगे नमक 1 टीस्पून। फिर उसमें ऐड करेंगे कुटी हुई लाल मिर्च 1 टीस्पून, रेड चिली पाउडर 1 टीस्पून, ब्लैक पेपर पाउडर हाफ़ टी स्पून। फिर उसको जो है इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद जो है हमने एक अलग से एक बाउल लेना है। उसके अंदर जो है हमने इस मिक्स को थोड़ा सा निकाल लेना है इसका बैटर रेडी करने के लिए। तकरीबन मैंने 8 से 10 स्पून जो है वो इसमें से निकाल लिया है। फिर उसमें हम ऐड करेंगे एक अंडे को उसमें तोड़ के डाल देंगे। फिर उसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद जो है हमें जितना पानी चाहिए होगा, मैंने यहाँ पे ठंडा पानी लिया है और ठंडा पानी इसमें ऐड करके इसको जो है वो अच्छी तरह घोल के इसका एक बैटर रेडी कर लेंगे। जब इसका बैटर रेडी हो जाएगा तो इसका ड्राई मिक्स और ये बैटर रेडी है, तो फिर उसके बाद हम चिकन की कोटिंग स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले जो है वो चिकन को जो है वो बैटर में ऐड करना है। फिर उसके बाद उसको जो है ये जो ड्राई मिक्स बनाया था उसमें ऐड करना है। इसको अच्छी तरह से फ्लिप करेंगे ताकि उसके ऊपर अच्छे से मैदे की और कॉर्नफ्लोर की कोटिंग हो जाए। अच्छा, ज़्यादा बेहतर ये रहता है कि आप हाथ से जो है वो इसको अच्छी तरह से दबा के इसको प्रेस कर के उसकी कोटिंग करें, ताकि जितना भी अंदर मॉइस्चर है वो सारा ख़त्म हो जाए और चिकन जो है वो बहुत अच्छी सी क्रिस्पी फ्राई हो। इसी तरह से मैंने एक और चिकन के पीस को भी जो है वो कोटिंग कर ली है और इसी मेथड से जो है वो मैं सारे पीसेस पे जो है वो कोटिंग करके, अगर आपने फ़ौरन फ्राई करना है तो आप फ़ौरन भी फ्राई कर सकते हैं, अदरवाइज़ जो है आप इनको थोड़ी देर फ्रीज़र में भी रख सकते हैं या इनको फ्रीज़ कर लें और जब भी आपको पकाना हो बस निकालें और जो है वो उसको डीप फ्राई कर लें। यहाँ पे मैंने ऑयल गरम रख दिया था और इनको हम चिकन के पीसेस को डीप फ्राई करेंगे। फ्लेम को जो है वो मैंने मीडियम रखा हुआ है और इनको हम जो है वो टर्न कर के जो है वो गोल्डन क्रिस्पी ब्राउन होने तक जो है वो उसको फ्राई करेंगे। अब चिकन जो है वो अच्छी गोल्डन ब्राउन हो चुकी है, क्रिस्पी हो चुकी है, तो अब इसको जो है वो मैं प्लेट में निकाल लूँगी। फिर इसकी बहुत अमेजिंग सी मायो सॉस रेडी करनी है, जिसके लिए मैंने हाफ़ कप मायोनीज़ लिया है। उसमें मैंने 1 टेबल स्पून मस्टर्ड पेस्ट ऐड किया है, 3 टेबल स्पून चिली गार्लिक केचप ऐड करेंगे। फिर उसके बाद उसमें 1 टेबल स्पून टोमेटो केचप ऐड किया है, चिली सॉस ऐड किया है 1 टेबल स्पून। फिर इसमें ब्लैक पेपर 1/4 टीस्पून ऐड किया है, गार्लिक पाउडर 1/4 टीस्पून और बिल्कुल पिंच ऑफ सॉल्ट ऐड करना है। कुटी हुई लाल मिर्च 1/4 टीस्पून ऐड करना है और चीनी ऐड करेंगे 1/4 टीस्पून। फिर उसमें ऐड करेंगे सोया सॉस 1 टेबल स्पून और इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इनको मिक्स करने के बाद हमारी बहुत मज़ेदार सी सॉस रेडी है। फिर उसके बाद अब जो है हम बर्गर की असेंबलिंग स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले बर्गर्स के ऊपर जो है वो ये हमने जो सॉस रेडी की है उसको अच्छी तरह से स्प्रेड कर लेंगे दोनों साइड्स पे। फिर उसके ऊपर
आइसबर्ग रखा है मैंने। अगर आपके पास आइसबर्ग नहीं है तो आप सलाद पत्ता भी रख सकते हैं। फिर उसके ऊपर एक अच्छा सा क्रिस्पी बड़ा सा चिकन का पीस रखेंगे। फिर उसके पास ऊपर मैंने जो है वो थोड़ी सी हैलोपिनोज़ रखी हैं। हैलोपिनोज़ रखने के बाद मैं उसके ऊपर थोड़ी सी सॉस डिज़ल करूँगी एंड दैट्स इट, योर बर्गर इज़ रेडी। आप इसको गर्मा गर्म जो है वो फ्राइज़ के साथ सर्व करें, अपने बच्चों को लंच बॉक्स में दें। डू ट्राई दिस रेसिपी एंड लेट मी नो इन द कमेंट बॉक्स आपको मेरी रेसिपीज़ कैसी लग रही हैं। हेल्दी खाएं, खुश रहें, अपना और अपनों का ख्याल रखें, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।